नमस्कार मेरे किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं कि आप मेरे पीछे जो पोल्ट्री फार्म देख रहे हैं तो इसको मैंने ही बनाया है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि इसको जो है वो इसमें कितना खर्च आया है और इसमें कितना टाइम लगा है। तो आज हम इस पोल्ट्री फार्म के बारे में सारी जानकारी जो है मैं आपको दूंगा और आपको पूरा जो है इसके अंदर भी दिखाऊंगा कि मैंने इसमें कौन से किस चीज़ से इसे बनाया है, कितना इसमें पाइप और कितनी इसमें जाली वगैरह और ये टीन शेड आप देख पा रहे हैं तो ये कितना लगा है। ये सब कुछ आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को आप पूरा देखें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो चलिए किसान भाइयों, हम चलते हैं फार्म के अंदर और देखते हैं कि इसमें क्या क्या जो है इसमें मटेरियल। किसान भाइयों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आप देख पा रहे होंगे कि मैंने ये जो खेत है, आप देख पा रहे हैं ये खेत, लेकिन मैंने इस खेत से जो है इसको थोड़ा ऊंचा रखा है, लगभग 1-1.5 फीट जो है वो इसको आप देख पा रहे हैं कि मैंने इसको ऊंचाई इसकी रखी है ताकि अगर बहुत ज़्यादा बारिश पड़े और पानी अगर खेत में इकट्ठा हो जाए तब भी फार्म के अंदर जो है वो पानी ना आए। क्योंकि किसान भाइयों, रोड जो है वो यहाँ से बहुत ही ज़्यादा ऊंचा है और जिसकी वजह से जो है इसमें पानी भरने का खतरा हो सकता है। तो आप देख पा रहे हैं कि मैंने इसको जो है वो काफ़ी ऊंचा बनाया हुआ है और इसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि इधर मैंने जो है ये टैंक भी रखा हुआ है, पर अभी मैंने जो है इसमें पानी की फिटिंग जो है वो करा दी है, लेकिन इसमें जो टैंक की फिटिंग जो है वो अभी नहीं हुई है क्योंकि टैंक को जो है वो ऊंचाई पर रखना है, इसलिए अभी टैंक की फिटिंग जो है वो नहीं हुई है। ये इसकी इस साइड का चलिए फार्म के अंदर चलकर देख लेते हैं कि इसको किस तरह से जो है वो बनाया गया है। तो मैं इसका गेट जो है वो खोल लेता हूँ और आप देख पा रहे हैं कि यहाँ थोड़ा बैठने का इंतज़ाम करा हुआ है ताकि यहाँ पर आराम से बैठ सकें। और इसके बाद में आप देख पा रहे हैं कि ये अभी डिब्बे वगैरह जो हैं वो सेट नहीं किए हैं इनके। बाहर की जो जाली लगाई है वो इस टाइप की ये जाली लगाई है बाहर के लिए, और इसके साथ साथ मैंने वेल्डिंग कराकर ये पाइप लगाए हैं। आप देख रहे हैं कि ये दीवार में नीचे वेल्डिंग करा दिया है और उसके बाद में जो है वो इस तरह से जो है वो पाइप लगा दिए हैं। देखिए ये इस तरह से लगा दिए हैं। अभी बीच में जो है इसको बंद नहीं किया गया है, यहाँ पर भी जो है वो टीन लगेगी। उसके बाद में जो है ये इसमें बीच में से हवा और उजाला जो है पानी, बारिश का पानी वगैरह जो है वो नहीं आएगा। किसान भाइयों, इस फार्म को बनाने में जो मेरा खर्च आया है वो करीब 7.5 लाख रुपए के आसपास आया है। 7,50,000 के आसपास इसमें जो हैं वो लग चुके हैं, लेकिन फार्म का पूरा काम कंप्लीट हो चुका है। इसमें सब कुछ जो है वो कर दिया है। इसमें बर्तन वगैरह भी सारे ले लिए हैं, पानी की फिटिंग और दाने के लिए भी बर्तन ले लिए हैं जिससे कि दाना जो है ज़्यादा बर्बाद ना हो, और इसीलिए इतना खर्च आया है। आप देख पा रहे होंगे कि इसमें जो है वो काफ़ी मजबूती से काम करा है और इसमें सारे पाइपों में वेल्डिंग वगैरह कराए हैं जिसकी वजह से इसमें इतना खर्च आ गया है। आपने देखा कि पोल्ट्री फार्म का जो सारा काम है वो कंप्लीट हो चुका है, बस इसमें थोड़ा सा काम रह गया है। वो आप बीच में देख पा रहे होंगे ये खुली हुई जो है वो टीन रह गई है क्योंकि इसमें टीन शेड जो है वो डालना है, इसलिए ये रह गया है, लेकिन इसको भी मैं बहुत जल्द ही कंप्लीट करा लूँगा। तो अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप वीडियो को लाइक करें, और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेलेक्ट कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।